नमस्कार दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका फिर से स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे। तो आज मेरे सामने देखिए बोर्ड में दिखा रहा हूँ आपको ये वाला। ये 4.2 मतलब 1 वाले बोर्ड मतलब होम थिएटर में लगता है। तो इसमें मेरे पास ये मिस्त्री ही लेकर आया है, कस्टमर तो पूरा होम थिएटर लेकर आता है, ये बोर्ड ही आया मेरे पास। इसमें प्रॉब्लम क्या है, ना तो इसमें सैटेलाइट बज रही, मतलब जो स्पीकर होते हैं इसके, जो बाहर के 2 या 4 स्पीकर जो भी होते हैं, ना तो वो स्पीकर बज रहे और ना इसमें बेस बज रही। और इसमें वैसे करंट आ रहा है, वो बता रहा था कि पैनल जल रहा है। तो मुझे चेक करना है इसमें प्रॉब्लम क्या है, स्पीकर लगा के देखने हैं। तो मैं एक बार इसमें देखिए, जिसमें इस तरह की 20-30 आईसी लगी होती हैं, देखिए इसमें एक आईसी अलग ही दिख रही है, ये फट रही है। और वो ये 2-3 मुझे ठीक सी लग रही हैं, पर लेकिन ऐसे ठीक नहीं कह सकता मैं बिना चेक करे, ठीक है। तो मैं इसमें पहले तो स्पीकर लगा के देखूंगा, जो आउटपुट साइड के और सबवूफर स्पीकर के, मतलब चेक करके दूँगा। पहले इसमें 12-0-12 ट्रांसफार्मर की सप्लाई दूंगा। तो मैं मीटर को पहले एक तरफ रख देता हूँ। तो 12-0-12 देने के लिए यहाँ पे वायर जोड़नी पड़ेंगी नीचे की तरफ। तो मेरे पास ट्रांसफार्मर की यहाँ पे वायर आ रही है, मेरे पास ट्रांसफार्मर है। तो मैं इसमें ट्रांसफार्मर की वायर जोड़ लेता हूँ। ठीक है, मैं ट्रांसफार्मर की वायर जोड़ ली है ये, ठीक है। तो इसमें अब सबसे पहले मुझे वोल्टेज चेक करनी होगी। तो 200 वोल्ट पे सेट करेंगे इसको, क्योंकि इसमें 24 वोल्ट के आसपास करंट आता है। तो हमें चेक कहाँ पे करनी है, देखिए मैं आपको बता दूँ। ये सप्लाई सेक्शन इधर इधर है, ये सप्लाई सेक्शन ये है, इसका सप्लाई सेक्शन जो आप देख पा रहे होंगे, ये वाला। तो मुझे फ़िल्टर पे मैं आपको दिखा दूँ ज़रा एक बार, वीडियो को थोड़ा जूम कर देता हूँ इसको। तो जो सप्लाई सेक्शन है इस पर चेक करनी होगी वोल्टेज। तो मैं एक बार वोल्टेज चेक कर दूँ आपको। देखिए 15.3 के आसपास वोल्टेज आ रही है इस फिल्टर पर। दूसरे फिल्टर पर चेक करूँगा 15.1, दोनों पे चेक करूँगा 30 पॉइंट कुछ, मतलब पूरी वोल्टेज आ रही है। तो मैं जो इसका एक ग्राउंड होगा इस पर एक वाला वायर लगा के और आईसी तक वोल्टेज चेक करूँगा। आईसी तक वोल्टेज जा रही है। दूसरी पे चेक करूँगा, जा रही है। तीसरी पे चेक करूँगा, देखिए प्लस भी जा रही है, माइनस भी जा रही है। ऐसे चेक कर लेनी है, प्लस पे माइनस पे भी, मतलब इन पे वोल्टेज सही जा रही है, ठीक है। तो हमें करना क्या होगा, इसमें स्पीकर जोड़ के देखना हो। मीटर में एक तरफ रख देता हूँ, मीटर का काम ख़त्म हो गया। स्पीकर जोड़ के देखते हैं कि मैं इसमें सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ। इसमें जो सारी जिग दी हुई हैं, जिग का आपको पता होना चाहिए कौन सी जिग किस चीज़ की है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, ये जो है हमारी बेस की जिग है, बेस के लिए जो वॉल्यूम लगेगा, ठीक है। और ये 7805 के लिए जो 5 वोल्ट निकलेगी, मतलब कार्ड के लिए वो है। और ये हमारे ट्रांसफार्मर की है। और जो आउटपुट दोनों स्पीकरों के लिए है, ठीक है। और ये जो बीच में दी हुई है हमारी, ये वॉल्यूमों के लिए है, वॉल्यूम जो हमारा आवाज़ के लिए, मतलब जो आउटपुट बाहर के स्पीकर जो है, ठीक है। और ये जो एक जिग दे रखी है, ये बेस के लिए है, अंदर की सबवूफर की, ठीक है। तो आपको ये क्लियर होगा सब कुछ। तो मैं अब आपको इसमें एक स्पीकर लगा के दिखा देता हूँ। मेरे पास देखिए स्पीकर है। तो स्पीकर साइड में एक, तो देखिए जब आपके पास कोई चीज़ ना हो, ऐसे स्पीकर लगा लो जहाँ पे स्पीकर साइड हो, ठीक है। मैंने लगा रखा है, देख ली। तो मैं इस पर देखिए कोई साउंड नहीं आ रहा। तो फिर मैं दूसरी इस साइड से इस साइड पे लगा के देख लेता हूँ एक बार। इस पर भी कोई साउंड नहीं होगा। अब तो मतलब स्पीकर की आईसी मेरी डैमेज है, वोल्टेज सही जा रही है और आवाज़ नहीं आई, तो वोल्टेज तो सही है। फिर हम सबवूफर की आईसी चेक कर लेते हैं। सबवूफर की बेकार है। तो हमें करना क्या होगा, इसकी ये चारों आईसी खोल लेनी होंगी। ये चारों तार हटा लेंगे, तीनों तार हटा लेंगे, क्योंकि अगर देखिए वोल्टेज प्रॉपर आ रही है तो आपका फॉल्ट सीधी सी बात है आईसी में ही होगा। तो ये चारों पेज खोल लेने हैं हमें।
ठीक है, चारों पेच खोलने हैं आपको। और जब आपको ये नई आईसी लगानी होगी, अच्छे से पेच कसने होंगे, क्योंकि जितने अच्छे पेच कसे होंगे हीट सिंक इतनी अच्छे वर्क करेगी, आईसी जल्दी नहीं बर्न होगी। इसकी चारों ही आईसी बर्न है। अंदर की तरफ से बेकार है, बाहर से दिखने में सही है, लेकिन एक फटी हुई है। तो मैंने इसके पेच खोल लिए हैं, पेच एक तरफ रखने हैं टंगवा के। तो देखिए चारों आईसी मुझे खोल लेनी है। चारों आईसी आपको बड़ी आराम से उतारनी है, कोई प्रिंट नहीं फाड़ना। वैसे इसमें पहले ही ऊबड़ खाबड़ मचाया रखा है उसने, इसका भी था ये। तो मेरी एक तो निकल गई, दूसरी रह गई, इसको निकाल लेता हूँ मैं। क्योंकि मैं आज रात के वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि यहाँ दिन में शोर शराबा होता रहता है गली में। मेरी दुकान जो है गली में आ रही है, मैंने दुकान जो गली में ही खोली है। वैसे इतने भी नहीं है पर, लेकिन बच्चे रहते हैं यहाँ पे, बच्चों को क्या मना कर सकता हूँ मैं खेलने के लिए। तो ये चारों आईसी आपको हटा लेनी है बहुत ही अच्छे से। देखिए जो इस वाले में मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, इसमें 4 आईसी हैं, लेकिन 2 ही स्पीकर लगाते हैं और एक सबवूफर। तो देखिए मेरी 3 लिकड़ गई, एक रह गई। तो जो इसमें 2 आईसी रहती है ना सीधे हाथ की तरफ से, मतलब अगर ऊपर से देखेंगे तो सीधा हाथ और नीचे से देखेंगे तो उल्टा हाथ। तो हमारे जो सीधे हाथ की तरफ से जो आईसी रहती हैं वो सबवूफर की रहती हैं, जो इसके अंदर बेस लगी होती है उसके लिए। तो मैं इसमें सारी आईसी निकाल लूँगा एक बार। तो मैंने इसकी चारों आईसी निकाल ली है ये। तो मैं आईसी ये बिल्कुल मेरी डैमेज ही होंगी, वो तो मैं चेक कर लूँगा बिल्कुल उनको। वैसे चेक करने के ऊपर मैंने आईसी की डाल रखी है, कंटिन्यूटी मोड पे लगाएंगे और इसको इस पर रखेंगे। ये आईसी ख़राब है, ये चारों ही ख़राब है, क्योंकि कुछ भी काम नहीं कर रहा। तो मैं प्रिंट सफा कर लूँगा। प्रिंट सफा कर लेने हैं आपको आईसी लगाने से पहले, ठीक है, अच्छे से। तो मेरे यहाँ पे करीब करीब सभी प्रिंट सफा हो गए, ठीक है। तो मैं इसमें आईसी लगाने के लिए तैयार रहता हूँ। देखिए मेरे पास ये न्यू आईसी रखी हैं, तो मैं इनको लगा लेता हूँ इसमें। आप सोल्डिंग करने से पहले पेच कसने होंगे। इसका नंबर है TDA 2030, TDA 2030 ही लगती है इसमें आईसी। अदरवाइज़ बहुत नंबर भी आते हैं, लेकिन जो इसमें वर्क करेगी हम वही लगाएंगे, जो हमने निकाली है हम वही लगाएंगे। देखिए दोस्तों वीडियो तो मेरी लंबी होती है, लेकिन मैं जो है उसमें सारी नॉलेज की ही बात करता हूँ। तो ऐसे ही आपको सारी आईसी लगा लेनी है। 4 ही आईसी हैं इसमें, ज़्यादा नहीं है। देखिए इसमें TDA मतलब ये 2030 वाली आईसी होंगी। देखिए मैंने सारी वैसे लगा दी हैं, अब इनके पेच कस दूँगा। इसमें 2030 वाली आईसी होगी दोस्तों, उसमें 12/0/12 ही लगेगा ट्रांसफार्मर। एम्पेयर के हिसाब से आप लगा सकते हैं 5 एम्पेयर तक इसमें लास्ट, इससे ज़्यादा लगाना गलत है, क्योंकि फिर आईसी जल्दी बर्न होने का खतरा रहेगा। देखिए आपको पेच कस देना है कैडे। तो सारे पेच कस लूँगा मैं इसके। तो मैंने सारे पेच कस लिए हैं इसके, और मैं इसकी सोल्डिंग कर दूँगा।
सभी पिनों को सोल्डरिंग करनी है और शॉर्टिंग नहीं होनी चाहिए। कोई जल्दी नहीं करनी है, आराम से करनी है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो डालता रहता हूँ रिपेयरिंग की या कोई प्रोजेक्ट बनाना। जो भी है मैं हकीकत बात बोलता हूँ, कोई फेक वीडियो नहीं डालता। ठीक है, मेरा चीज़ सोल्डिंग हो गई देखिए। ठीक है, तो मैं अब इसमें 12 वाट ट्रांसफार्मर लगा के देख लेता हूँ। मैंने ट्रांसफार्मर जोड़ लिया, स्पीकर जोड़ लेता हूँ। तो मैंने स्पीकर जोड़ लिया है ये। ठीक है, ऐसे ही आप देख लीजिए। तो मैं देखता हूँ, इसमें अब देखिए यहाँ पे अभी से भी साउंड अब आ रहा है। यहाँ पे भी आईसी पे भी आ गया, इस वाली आईसी पे आ गया। अब मैं दूसरे वाले पॉइंट पे चेक करता हूँ। मतलब मेरे दोनों दूसरी आईसी भी चालू हो गई। ठीक है, तो मैं क्रॉस ओवर जो मतलब बेस के लिए है वो चेक कर लेता हूँ। इसकी बेस के लिए कहाँ लगा हुआ है, जहाँ मैंने पहले लगाया था। तो बेस की उस पर लगा के देखते हैं एक बार। देखिए, तो मेरे बिल्कुल बोर्ड ओके हो गया। मैं इसमें यही प्रॉब्लम थी, बस आईसी डेड थी, मतलब आईसी इसकी बंद थी। तो दोस्तों ये बोर्ड देखिए अब कंप्लीट हो गया। ये बोर्ड मेरा कंप्लीट हो गया, इसमें आईसी ही ख़राब थी। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लेना, और मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और साथ में बेल आइकन को दबा लेना, क्योंकि मैं हर एक वीडियो आपके लिए ऐसे ही लाता रहता हूँ रिपेयरिंग से रिलेटेड। ठीक है, आज के लिए इतना ही। टाटा बाय बाय, थैंक यू।